मैक्सा सिरप बच्चों में होने वाले सर्दी जुकाम, नाक बहना, छींके आना और ब्लॉक नोज में डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये कॉमन कोल्ड में हेल्प करता है। रनी नोज, स्नीजिंग, वाटरी आईज और नेसल कंजेशन से राहत देता है। इसमें होता है क्लोरफेनेरमिन जो एलर्जी को कम करता है और फेनाइलेफ्रिन जो ब्लॉक नोज को खोलता है। डोज को हमेशा डॉक्टर की एडवाइस से ही दें और इसको बच्चे को आप खाना खाने के बाद दे सकते हैं। इसके कुछ साइड इफेक्ट की बात करें तो इससे ड्रॉजीनेस या फिर स्लीपीनेस हो सकती है, यानी कि बच्चे को नींद आ सकती है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।